नमस्कार, मैं उमेश कुमार न्यू अशोक लेलैंड से। हमारे पास अशोक लेलैंड पार्ट्स की फुली रेंज अवेलेबल है। टाटा, आइशर, एसएमएल, महिंद्रा, अदर पार्ट्स भी अवेलेबल हैं। रिपेयर वर्कशॉप भी हमारे पास अवेलेबल है, वर्कशॉप भी है। अभी हम नया आउटलेट हमारा, इसमें वर्कशॉप भी हमने नई तैयार की है।